ये है आम जिंदगी। रात बहुत हार्ड तू लटका के झटका के चलती है भटका के ध्यान मेरा तेरे इस चलने पे मैंने कुछ लिखा है पब्लिक को दे दूंगा ज्ञान तेरा। ये है मेंटोस जिंदगी। वो लटका के झटका के चलती है ज्ञान तेरा, मैं पब्लिक को बता दूंगा ज्ञान तेरा। ओ मैडम जी मैं तेरे भाई ने, मैडम जी मैं तेरा भाई नहीं है, बॉयफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड। तो हेलो गाइस, आज मैं आपको ऐसे प्राणी के बारे में बताने जा रहा हूँ जो इस देश दुनिया तो छोड़ो इस प्लैनेट का ही नहीं है। बेसिकली ये ढिंचक पूजा के परिवार से बिलोंग करती है। जब जादू का स्पेसशिप ढिंचक पूजा को छोड़ने धरती पे आया था तो जादू को भूल गए थे। जब वो जादू को वापस लेने आए तो इस भयानक मुसीबत को छोड़कर चले गए। एक साथ दोनों काम करके चले गए और हमारे लिए भयानक मुसीबत देकर चले गए। तो चलो गाइस आज स्टार्ट करते हैं आज का ये भयानक टॉपिक। नहीं भाई मुझे एक बात बताओ, ऐसे कौन दिल धड़काता है? अगर ऐसे कोई लड़की दिल धड़काती है तो मैं सिंगल ही ठीक हूँ। अबे दिल धड़का रही है, डरा रही है। चलो आगे देखते हैं इस बीमारी को। सीटी बजाए मेरे सारा घूम हरे में मेरा पुकार हो करेगा इशारे और लड़की। नहीं भाई नहीं, अब तो हद ही हो चुकी है। इतने भयानक तरीके से कौन आँख मारता है? लगता है विमल पान मसाला गांजे में मिला के फूक दिया है, उसी के साइड इफेक्ट दिखाई दे रहे हैं। बोलो जुबा केसरी, बोलो जुबा केसरी। अब मैं आपको ऐसी दो चिरांदों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनकी काली नींद हमारी नाक में दम कर रखा है। बहुत हार्ड तू लटका के झटका के चलती है भटका के ध्यान मेरा। इन दोनों को झेलना पहले कम था कि दो नई बीमारी और पैदा हो चुकी है, खुद ही देख लीजिए। बहुत हार्ड तू लटका के झटका के चलती है भटका के ध्यान मेरा तेरे इस चलने पे मैंने। इस वीडियो को देख के लगता है कि इंसान बेरोजगारी में किसी भी हद तक जा सकता है। मोदी जी कह रहे थे कि हमारा देश बदल रहा है, लेकिन मोदी जी को क्या पता हमारा देश इस तरह से बदल रहा है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिएगा। एंड और मुझे टॉपिक्स बताइए और मैं किस पे वीडियो बना सकता हूँ, अपने आइडिया शेयर कीजिए मेरे साथ कमेंट बॉक्स में। I'm hurting, baby. I'm something real. I need you, love it, I need it.